हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग। स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल में। और भाई आज हम निकल पड़े हैं, अपनी एक बाइक है यहाँ पे, तो उसकी बाइक की सर्विस करवाने निकल पड़े हैं। तो चलिए मिलते हैं, बताते रहेंगे आपको क्या क्या हो रहा है बाइक में। अब देखते हैं। चलो लो जी भैया, देख लो ये खड़ी है अपनी बाइक। ठीक है, चलते हैं फिर लेके एवेंजर लगा करते हैं इसको हम लोग। कहाँ गया? यस। तो भाई ये है अपने बड़े भाई की बाइक है। चलते हैं लेके फिर इसको। लो ये हो गई है स्टार्ट। देख सकते हो आप लोग। और भैया ये बहुत दिन हो गए सर्विस के लिए, सर्विस नहीं हो पाई थी इसकी। क्योंकि ये बाइक को हो गए भाई कम से कम काफ़ी टाइम हो गया सर्विस करवाने में। तो आज सर्विस करवाते हैं। थोड़ी बहुत दिक्कत है इसमें, बताएंगे वहाँ जाकर क्या क्या दिक्कतें हैं इसके अंदर। चल पड़े हैं सर्विस करवाने के लिए। भैया फ़ोन भी आ गया किसी का। अच्छा, फ़ोन आया है गौरव का। चलो गौरव से करते हैं बात बाद में। चल पड़े हैं यहाँ से, अभी सोसाइटी से निकल रहे हैं। बने रहिएगा साथ में, बस नज़दीक ही है। सर्विस सेंटर तो नज़दीक में ही है, ज़्यादा दूर है नहीं, 10 मिनट का ही रास्ता है बस। चलते हैं फिर, आपको मिलवाते हैं उधर क्या क्या हुआ है सर्विसिंग में, धुलाई हुई है या फिर धुलाई तो खैर होएगी, बाकी ऑयलिंग होगी, सारा चेक करवाते हैं। क्योंकि भाई अभी ये बाइक जाने वाली है कलकत्ता। खड़गपुर में बाइक ही जाएगी, तो भाई सर्विस अपना यहीं से करवा के और निकलेंगे फिर। बताइएगा दोस्तों कैसी लग रही है वीडियो, तेज बराबर आ रहा है क्या? हवा यार बहुत चल रही है। रास्ता सही से दिखाई दे रहा है क्या? चलो चल रहे हैं बाइक। क्या हो रहा है कैसे? हवा तो यार बढ़िया लग रही है इसमें। एंजॉय कीजिए आप। बस पहुँच गए अभी। ये देख लो भाई, हम बस अब यहीं पे पहुँचने वाले हैं, बस लगभग पहुँच ही गए हैं। दुकान कहाँ है भाई? पहुँच रहे हैं अभी वहाँ पे, कराएंगे बताएंगे भाई को फिर
समझते हैं क्या क्या चीज़ें इसमें हो रही हैं, फिर मिलते हैं आपसे। चलो भैया, सर्विस तो होगी अभी, बताएंगे चल के क्या क्या हुआ। चलो भी करवा लेते हैं। वॉशिंग करवाते हैं, उसके बाद फिर मिलते हैं क्या क्या इसमें करवाना पड़ा भाई। वॉशिंग वाला कहाँ बता रहा था भाई, वो देखना पड़ेगा वॉशिंग वाला कहाँ पे। के लिए इधर पहुँच गए, इटालियन जी फॉक्स करवाते हैं इधर वॉशिंग, उसके बाद फिर करते हैं मुलाकात। लो भैया, चालू हो गया प्रोग्राम। जलेगी अभी अपनी अंडी लगा दिया है स्टैंड पे। तो भैया ये है, देखो इसकी दुकान भाई की, वर्कशॉप जो भी है। अभी फ़िलहाल हैं हम गुड़गांव में सेक्टर 92 में है। तो ये भाई ने यार बढ़िया बना रखा है, देखो मस्त बना रखा है एकदम। ये अंदर है, बैठो अपना चिल सोफे वोफे पे टकाटक। और यहाँ अपना ये देखो, और अपनी गाड़ी खड़ी है अभी। लो भाई लोग देख सकते हो भाई, हो गई है रेडी। वॉशिंग करा दिया एकदम। देखो कैसी लग रही है, कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके बताओ कैसी लग रही है भाई। अब बता दो इसमें भाई क्या क्या चीज़ हुई है भाई। ज़्यादा कुछ तो इसमें देखो हुआ है नहीं, लेकिन फिर भी इसमें क्या हुआ है बता देता हूँ। इसका भाई ये जो हैंडल है ना, ये हैंडल इसका भाई हो रहा था तिरछा। तो ये हैंडल एक तो इसका सीधा करवाया यहाँ से है ना, गिर गई थी एक बार भाई ये, तो यहाँ से मुड़ गया था इसका हैंडल। अब सीधा करवाया इसका हैंडल, अब एकदम कंफर्टेबल लग रही है, ठीक है। और भाई दूसरा क्या हुआ, दूसरा तो बस इसमें ऑयलिंग करवाई है अपना, और बस अपना इसका ऑयल चेंज हुआ है। और भाई एक इसकी साइड की पत्ती टूट रही थी, ये इसकी डिग्गी की पत्ती, दूसरी पत्ती गिरवाई, ठीक है। दूसरा तो और कुछ नहीं है, बाकी एकदम टकाटक है भाई। रेडी हो गई है जाने के लिए भी, ठीक है भाई। चलिए तो मिलते हैं अपने अगले ब्लॉग्स में। इसको मैं यहीं पे एंड कर रहा हूँ।